हेलो दोस्तों आज बात करने जा रहा हूँ कीवी खाने के फ़ायदे। यानी कि कीवी खाने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो इसमें विटामिन सी और विटामिन के, इसके अलावा कॉपर और फाइबर का बेहतरीन स्रोत है और हृदय को स्वस्थ रखने में सहायक है। और इसके अलावा अनिद्रा और ब्लड प्रेशर में फ़ायदेमंद और डेंगू के लिए वरदान के समान कीवी का सेवन। तो क्या क्या फ़ायदे हैं विटामिन के और विटामिन सी पाया जाता है। कॉपर और फाइबर का अच्छा स्रोत है जो हमारा हृदय है उसको स्वस्थ रखता है। अनिद्रा और ब्लड प्रेशर की समस्याओं से मुक्ति दिलाता है। और डेंगू होने पर ये वरदान के समान साबित होता है। तो ये सभी कीवी खाने के फ़ायदे। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए